तो आज अकेला हम सब्जी तोड़ने जाता हुआ, कैसे वाला सब्जी तोड़ेगा बाद में दिखाएगा आप लोग को। क्यों तोड़ रहा है वो भी बाद में दिखाएगा, अब बताएगा। तो आज हम अकेला जाता हुआ बहुत ngadu मोके ये कोसे एक में पानी पीता हुआ। वाव, बहुत अच्छा है पीने के लिए क्यों, और कभी कापा नहीं होता हुआ। तो अभी अभी हम मेरा छोटा सा बागान में पहुंचता हुआ, जो कि बस्ती से लगभग 5 किलोमीटर दूर होता हुआ। अभी यहाँ से हम अन्योर तोड़ेगा, ओइक भी तोड़ेगा और बाका तोड़ेगा। यही बाद में हम तोड़ते समय को भी दिखाता हुआ करेगा। अभी हम बहुत थक गया होता हुआ, आसुर आसुर होता हुआ, नाकों में पानी भी नहीं होता हुआ। धन्यवाद। तो गाइस ये है ओइक, ये हम ओइक तोड़ता हुआ। ओइक तोड़ तोड़ के मेरा हाथ का हालत देखो। ओइक तोड़ता हुआ, उसके बाद बाका भी तोड़ता हुआ है हम। बाका तोड़ के ख़त्म हो गया है, बाका और ओन्योर। ओके, तोड़ के ख़त्म हो गया है। अभी हम जाता हुआ जितना सका है तोड़ा है, पीछे बुक रहा है, घर की ओर जाता हुआ। दोस्तों अभी हम तंदा तंदा वाला पेप्सी पीने मन हो गया है, उपाय नहीं, बहुत गरम है। जब मैं गुनाहों में पड़ा, तेरे प्रेम से मैं दूर था, तेरे साथ मुकाने के लायक मैं करापी योग्य न था। हे गाऊंगा मैं तेरे ही गीत, हे यीशु तू है महान। गरम है फिर भी टाइम पास में टाइम पास करके जाएगा। गाना गाने नहीं आने से भी कभी कभी गाना है, सुनाना है सभी का सभी को। पहुंच गया उसे, थोड़ा रेस्ट करेगा साला। या मजा ही मजा, पाव को थोड़ा रिलैक्स होने देगा, आराम से रेस्ट करके देगा। रेस्ट बहुत हो गया, कर लिया। अभी फिर चलते हैं, जाते हैं अब बातू पर यू वो बंगी। चलो तो हमने लोड कर लिया है। बढ़िया, पहुंच गया हूँ। अभी हम पेप्सी एक तंडाला दार मांगने जगह, ये लकड़ी का बोरा हम नहीं दिया था। घर का ऊपर में दुकान है, वहाँ से पूरा सामान मिल जाएगा। बुला के देखिएगा। ये कम है, हेलो या पेप्सी आई ना गो। दो दो एकदम ठंडा ला पेप्सी पिएगा अभी अकेला अकेला।